छोटी छोटी बातों पर रो दिया करती हूँ। मैं अक्सर यूं ही छोटी छोटी बातों पर रो दिया करती हूँ। कभी छिपकली के दिख जाने से, कभी जरा सी खरोंच लग जाने से, कभी चीजों के खो जाने से, या कभी माँ से बिन बात ही लड़ जाने से। आंसुओं में लिपटे हुए जज्बातों को जरिया बनाकर दिल की कहा सुनी बयां कर दिया करती हूँ मैं अक्सर यूं ही छोटी छोटी बातों पर रो दिया करती हूँ। पर ना जाने क्यों मेरी हमेशा नम रहने वाली आंखें उस दिन पानी को तरसते रेगिस्तान सी हो गई। उस दिन मेरे आसपास जो चीखें थी, जो आवाजें थी, जरा चुप सी हो गई। उस दिन आग की तेज लपटें भी कश्मीर की सर्द रातों सी ठंडी पड़ गई। उस दिन ये छोटी सी बच्ची जो हर बात पर रो दिया करती थी बड़ी हो गई। जब मैंने उस आदमी की अर्थी को कंधा दिया जिसने मुझे सारी उम्र अपनी पलकों पे बिठा रखा था, तो सुनिए कुछ कहना है आपसे। सुन लीजिएगा, नाराज तो नहीं होंगे ना इस बार। याद है आपको जब मेरे स्कूल के पहले दिन पे आपने मुझे एक जोर का थप्पड़ लगाया था। मैं बहुत रो रही थी, मैं आपसे जो बिछड़ रही थी। उस एक थप्पड़ ने मुझे निडर होके लड़ना सिखाया था। याद है आपको जब स्कूल से लौटते वक्त आप सारे रास्ते मुझे राइम्स पढ़ाते हुए आते थे। फिर मेरे जिद करने पे माँ को बिना बताए ही गोस्वामी अंकल की दुकान से जेली और किटकैट ले आते थे। याद है आपको जब मुझे मैथ्स के क्वेश्चन समझ ही नहीं आते थे। घंटों पेन घिस घिस कर जोर लगा कर मैं आखिर में हार मान जाया करती थी। पर फिर भी आप सारा काम छोड़कर मुझे दिन रात पढ़ाते थे। आप मुझे IAS बनाना चाहते थे, मेरी न्यूज़पेपर में एक फोटो देखना चाहते थे। याद है आपको जब मैं आपके सारे बर्थडेज और एनिवर्सरीज पर छुप छुप कर कार्ड्स बनाया करती थी। सब कुछ जानने के बाद भी आप अनजान बनकर खुश होने का नाटक किया करते थे। बड़े होने के बाद भी मैं सोचा करती थी कि आखिर आपको क्या तोहफा दूं। फिर आप हंसकर कहा करते थे कि मेरी बेटियां ही मेरा सबसे बड़ा गिफ्ट हैं। याद है आपको वो दिन जब आपको मेरी पढ़ाई, मेरी सफलताएं, मेरे मेडल्स, मेरी ट्रॉफीज, मेरे मार्क्स का खूब घमंड हुआ करता था। मैं आपका गुरूर थी, मैं आपकी जान थी और आपकी बेटियां ही आपके लिए आपका अभिमान थी। तो सुनिए, लौट आइए। कोई नाराजगी है तो माफी मांग लूंगी, अगर कोई गलती की होगी तो आपकी नजरें देखते ही उसे सुधार लूंगी। पर प्लीज आ जाइए। पता है क्यों? क्योंकि अब अक्सर मुझे डर लगता है जब कोई लड़का तीखी सी नजरों से मेरे जिस्म के हर हिस्से को ताड़ता है। मुझे डर लगता है जब अकेले कहीं अनजान सी जगह पर सफर करना पड़ता है। डर लगता है जब जेब में हाथ डालने पर पैसे नहीं सिर्फ हवा मिलती है। डर लगता है जब भीड़ में लोग धक्के मार कर मुझे काफी पीछे कर दिया करते हैं। डर लगता है जब सपने खुद ब खुद बुनने शुरू हो जाते हैं पर उन्हें पूरा करने के लिए हिम्मत और सहारा दोनों ही गायब होता है। डर लगता है जब गिरने पर मैं किसी का हाथ थामने की कोशिश करती हूँ पर पिता नाम का शब्द मेरी जिंदगी से ही गायब होता है। चलो माँ को तो मैं समझा देती हूँ। माँ को मैं समझा देती हूँ और छोटी भी अब बड़ी हो गई है। वो सोचते हैं कि आप अभी हैं, बस यही कहीं हमसे छुप रहे हैं। फिर क्यों मुझे आपकी कमी खलती है? इतने लोगों के होने के बावजूद भी एक हाथ के सिर पर थपकी मारकर
सुलाने की मंशा मेरे मन में हर दिन पलती है। तो सुनिए, लौट आइए, कोई नाराजगी है तो माफी मांग लूंगी, अगर कोई गलती की होगी तो आपकी आंखें देखते ही उसे तुरंत सुधार लूंगी, क्योंकि मुझे अब आपके गले लगना है। मुझे आई एम प्राउड ऑफ माई डॉटर एक बार फिर उस कड़कती सी आवाज में सुनना है। मुझे अब 3 साल बाद एक बार जी भर के रोना है। मुझे अब कुछ देर ही सही पर आपके हाथ की थपकियों के तले सर रखकर आपकी धड़कनें सुनते हुए सिर्फ सोना है। जी हाँ, वो वही धड़कनें हैं जो कभी चला करती थी। तो एक बार मिल लीजिए ना, अपनी हंसी से मुझे हंसा दीजिए ना, मेरे सारे डर और फिक्र को अपना सा बना लीजिए ना, माँ के सारे आंसुओं को हंसी में बदल दीजिए ना, क्योंकि इस बार ये बात छोटी तो नहीं है पर फिर भी मुझे रोना आता है। शुक्रिया।